नहीं, कंडेंसर का हिसाब से। कंप्रेसर भी कंडेंसर के हिसाब से है और कंडेंसर भी कंप्रेसर के हिसाब से, उसी के हिसाब से सब कैलकुलेशन किया। ये सब कुछ उसके कैलकुलेशन में है। ये जो हम लोग दिए हैं, ये मफलर, बैकलाइन मफलर बोलते हैं इसको, ठीक है। इसका भी सब उसी के हिसाब से यार, इसका स्पीड उसके हिसाब से, इसका ब्लेड का चौड़ाई उसके हिसाब से, बिना कैलकुलेशन में कुछ नहीं है। उसका पाइप का जितना लेंथ है उसके हिसाब से, ठीक है। मफलर बोलेंगे, मफलर कम रिसीवर है, मफलर कम रिसीवर है, जो कि इस मशीन में जो पम्प डाउन करके तुम लोग को बताया ना कि गैस को पम्प डाउन करते हैं, कुछ भी डिपेंड खराब हो जाए, इसको दो भाग दिया हुआ। हम लोग चाहे तो कंडेंसर में गैस को स्टोर करके रख सकते हैं, कंडेंसर में गैस को स्टोर करके इवोपरेटर खोल सकते हैं, कुछ और कर सकते हैं, या एक जगह से दूसरी जगह ले। इसको प्रॉब्लम है स्प्लिटिंग डिजाइन है ना, तो एक जगह से दूसरी जगह अपने ले जा सकते, ले जाने का काम करना पड़ता है। तो ऐसे स्थिति में क्या करते हैं हम लोग, सिस्टम को पम्प डाउन करके कंडेंसर में गैस को स्टोर कर लेते हैं, है ना। नहीं तो अभी ऐसा खोल देगा ये यूनिट को तो फिर तो गैस लीकेज कर जाएगा, जबकि विंडो में ऐसा नहीं दिया गया, क्योंकि विंडो पैकेज है, विंडो पैक किया हो, इसलिए उसमें ये प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसमें ये प्रॉब्लम है कि अगर इसको उखाड़ेंगे तो गैस निकल जाएगा, तो गैस ना निकले इसके लिए दो भाग लगा कर रखें ताकि आप लोग गैस को स्टोर कर सकते हैं। चलो ठीक है, तुम काम करो। तो